दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हमें हिचकी क्यों आती है? अक्सर देखा होगा कि अगर हम ज्यादा तीखा या तेजी से खाने से हमें हिचकी की परेशानी हो जाती है। क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? आपको ये बता दें कि हमारे छाती और पेट के बीच डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो हमारे फेफड़ों यानी कि लंग्स में हवा भरने का कार्य करती है। लेकिन जब हम कोई ज्यादा तीखा खाना या तेजी से हंसते हैं तो डायफ्राम को नियंत्रण करने वाली नसों में कुछ हलचल सी हो जाती है, तो हमारे फेफड़ों में तेजी से हवा अंदर जाती है, जिसके कारण हिचकी की परेशानी उत्पन्न हो जाती है। ये एक सामान्य बात है जो कि हर इंसान को हो सकती है।